गहरे जंगल में एक छोटा बंदर और एक बड़ा हाथी रहते थे। दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। एक दिन बहुत ज्यादा गर्मी पड़ रही थी। बंदर बोला, हाथी भाई, मुझे बहुत गर्मी लग रही है। हाथी मुस्कुराया, चलो कुछ ठंडा करते हैं। दोनों पहाड़ के पास गए, जहां बर्फ जमी हुई थी। बंदर छोटे टुकड़े लाता, हाथी अपनी सूंड से बड़े टुकड़े उठाता। धीरे धीरे दोनों ने बर्फ का एक छोटा घर बना लिया। अंदर जाकर दोनों ठंडी हवा का मजा लेने लगे। बंदर बोला, ये तो स्वर्ग जैसा है। तभी बर्फ पिघलने लगी। घर धीरे धीरे टूट गया। बंदर उदास हो गया, पर हाथी बोला, कोई बात नहीं दोस्त, हम फिर बना लेंगे। दोनों हंस पड़े। सीख, सच्ची दोस्ती में मजा साथ रहने में होता है, जगह में नहीं।